हाय व्यूअर्स, इस वीडियो के अंदर हम अपने एक्चुअल असेसमेंट साइकिल की रिवर्सल चला रहे होंगे। हमने पहले कॉस्ट एस्टिमेट अपना असेसमेंट साइकिल रन करी थी पिछली वीडियो के अंदर, जो कि मैं उसका लिंक ऊपर डिस्क्रिप्शन में शो कर दूंगा। ठीक है, इस वीडियो में हम उसके इम्पैक्ट को ज़ीरो कर रहे होंगे असेसमेंट साइकिल की रिवर्सल चला के। ठीक है, सबसे पहले तो मैं देख लेता हूँ कि असेसमेंट साइकिल के अगेंस्ट पे जो मेरी लेजर में चेंजिंग हुई थी वो कुछ इस तरह से थी। लेकिन ये मेरे सेंडर थे, सेंडर के ऊपर मैंने सेकेंडरी कॉस्ट एलिमेंट के अगेंस्ट पर देखे मेरे 1 लाख रुपए नेगेटिव में आ रहे हैं। ठीक है, सेम इसी तरह ये मेरे सेंडर्स हैं, रिसीवर्स हैं, सॉरी ये मेरे रिसीवर्स हैं। सेकेंडरी कॉस्ट एलिमेंट के बेसिस के ऊपर मैं जब रिसीवर्स को चलाता हूँ तो ये देखें यहाँ पर 1 लाख रुपए आ जाते हैं। ठीक है, ये इस रिपोर्ट से बेहतर है मैं 611 वाली रिपोर्ट चला लूँ, तो वो उससे ज़्यादा अच्छी विजिबिलिटी हो जाएगी आपकी ना। ठीक है, ये देखें ये मेरा रिसीवर्स हैं। ठीक है, और ये मेरा सेकेंडरी कॉस्ट एलिमेंट। इसकी बेसिस पे जब मैं रिपोर्ट रन करता हूँ तो यहाँ पे देखें टोटल में 1 लाख रुपए हैं और ह्यूमन रिसोर्स में 80 और यहाँ पे 20। ये असेसमेंट साइकिल रन हुई हुई है। ठीक है, अब क्या होगा, इन कॉस्ट सेंटर से वैल्यूज़ निकल कर वापस कहाँ आ रही होगी, यहाँ पर आ रही होगी। ठीक है, तो इसकी वैल्यू 0 हो जाएगी। KSU5 जो एग्जीक्यूट करने का टी कोड है वही टी कोड रिवर्स करने का भी है। ठीक है, यहाँ पे मैंने पीरियड सेलेक्ट कर लिया, ये मैंने अपनी साइकिल सेलेक्ट कर ली। अच्छा, यहाँ पे आपके पास हो सकता है मोर में ऑप्शन हो असेसमेंट का, मेरे पास ऊपर मेन स्क्रीन पर ही आ रहा है। ठीक है ना, क्योंकि मेरा शायद वर्जन चेंज है आई थिंक। तो असेसमेंट में ये देखें रिवर्स के ऊपर जब मैं क्लिक करता हूँ अभी, अच्छा रिवर्सल जो है मेरा, देखें ये इसने एरर दिया कि रिवर्सल जो है टेस्ट रन के ऊपर नहीं होता भाई, डायरेक्ट मोड पे चलाओ, शाबाश। KSU5। ठीक है, तो ये मैंने सिलेक्ट कर लिया और मैं टेस्ट रन से चेक हटा के मैं रिवर्स पे क्लिक करता हूँ। ये कह रहा है मैंने 4 रिकॉर्ड रिवर्स कर दिए। 611 वाली रिपोर्ट रन करते हैं। ठीक है, इसमें मैं पीरियड अपना 11 ही ले लेता हूँ क्योंकि 11 ही है। ठीक, अच्छा अब देखें यहाँ पे मैं सबसे पहले तो मैं सेंडर लेता हूँ और प्राइमरी कॉस्ट एलिमेंट लेता हूँ। इसमें कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता। देखें असेसमेंट साइकिल में जिस कॉस्ट मेरा जिस कम्बिनेशन से पड़ी हुई होगी, मतलब जिस कॉस्ट एलिमेंट प्राइमरी कॉस्ट एलिमेंट और कॉस्ट सेंटर, उस पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, चाहे असेसमेंट साइकिल चले चाहे असेसमेंट साइकिल ना चले। ठीक है, वो फ़र्क पड़ता है डिस्ट्रीब्यूशन साइकिल में। मेजर डिफरेंस सिर्फ यही है असेसमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन का। ठीक है, अच्छा अब मैं आ जाता हूँ 1103। ठीक है, अच्छा 1102 और 1103 ये मेरा रिसीवर है। रिसीवर के प्राइमरी कॉस्ट एलिमेंट के साथ कुछ नहीं होता। ठीक है, ये देखें कोई रिलेशन नहीं होता, कोई कॉस्ट इसके अंदर नहीं होती प्राइमरी कॉस्ट एलिमेंट की बेसिस पे। ठीक है, रिसीवर का अब इसके अंदर से कॉस्ट निकली हुई होगी, जैसे कि मैंने पहले दिखाया था 80 और 20 हज़ार रुपये की कॉस्ट पड़ी हुई थी। ये देखें अब हो गई 0 क्योंकि असेसमेंट साइकिल रिवर्स हो चुकी है। ठीक है, देखें असेसमेंट साइकिल रिवर्स हो गई है। इसको मैं बल्कि लाइन आइटम के ऊपर भी दिखा देता हूँ। KSB1, ये देखें ये मेरा 1103 ये मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। ये देखें 80,000 रुपये पहले आए थे फिर निकल गए, आए थे फिर निकल गए। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं कि मेरा जो सेंडर था उसमें क्या इम्पैक्ट पड़ा। सेंडर में सेकेंडरी कॉस्ट एलिमेंट की बेसिस के ऊपर भी देखें ये वैल्यूज 0 हो गई। ठीक, तो आपने इस वीडियो के अंदर रिवर्सल के तमाम इम्पैक्ट्स देख लिए कि जब असेसमेंट साइकिल रिवर्स होती है तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है सेकेंडरी कॉस्ट एलिमेंट में, प्राइमरी कॉस्ट एलिमेंट में, कॉस्ट सेंटर में, या इन तीनों के आपस में कम्बिनेशन से। ठीक है, तो उम्मीद है जो पहली वीडियो में कॉन्सेप्चुअल मैंने सारी चीज़ें बताई थी उसकी इम्प्लीमेंट इन 3 वीडियोस के अंदर
पहली वीडियो के अंदर मैंने असेसमेंट साइकिल क्रिएट करी, दूसरी में असेसमेंट साइकिल रन करी, तीसरी में असेसमेंट साइकिल रिवर्स करी। ठीक है, तो इन तीनों के अंदर इन चारों वीडियोस को अगर आप मिलाकर देखेंगे थोड़ा सा टाइम लगा के, तो उम्मीद है आपको असेसमेंट साइकिल की पूरी साइंस ईजिली समझ में आ जाएगी। अगर उसके बावजूद भी आपकी कोई क्यूरीज है तो आप कमेंट सेशन में बताएं मुझे। आई विल ट्राई टू रिजॉल्व योर क्यूरीज। मेरा मोबाइल नंबर भी मौजूद है और मुझे आप ईमेल भी कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियोस मेरी पसंद आ रही होंगी। थैंक्स फॉर